अच्छा, अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। ये इन्होंने बकरी रखी हुई है, ये है गुजरांवाले की नस्ल। डेयर वीवर्स, ये इसका दूध निकाल रहा है और इनका कहना है तकरीबन 3 से 4 किलो ये बकरी दूध देती है। ये देखें वीवर्स, डेयर वीवर्स बहुत ही प्यारी बकरी है और बहुत ही ज़बरदस्त है। इनकी ये खुराक है, ये इसे कीकर डालते हैं और खजूर की गुठलियाँ और दूसरा चारा वगैरह भी ये इसे डालते हैं। डेयर व्यूवर्स, ये जो बकरी है तकरीबन साल में तकरीबन 2 से 3 दफ़ा दो दफ़ा ये बच्चों को जन्म देती है और बहुत ही खूबसूरत प्रिंट है इसका, बहुत ही बड़ी ये बकरी है। ये देखें व्यूवर्स, ये इन्होंने ये इस बकरी का जो दूध निकाला है। डेयर व्यूवर्स, ये इनकी वैक्सीनेशन भी करवाते रहते हैं और डिवर्मर भी देते हैं और बहुत ही इन्होंने अच्छे तरीके से रखा हुआ है। बहुत ही पुराने फार्मर हैं डेयर व्यूवर्स और ये बहुत ही अरसे से ये बकरियां रखते चले आ रहे हैं और इनसे अच्छा खासा मुनाफा हासिल कर लेते हैं। डेयर व्यूवर्स, साल की जो इनकी इनकम होती है वो इन्हीं बकरियों से हासिल करते हैं और अच्छी खासी इनकम हासिल कर लेते हैं। व्यूअर्स, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, व्यूज़ दें, लाइक करें और शेयर करें।